एक था कपटी राजा और गुलाम रानी। युद्ध ऐसा हुआ कि खून की नदियाँ बह गई। तभी एक ऐसा योद्धा आया जिसने अपनी तलवार के एक ही प्रहार से पूरा पूरा चट्टान और हाथी को काट डाला। वीर लोरी का इतिहास, वहाँ की प्राकृतिक सुंदरता और लोगों का पूरा रिव्यू आपको जल्द मिलेगा। वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू दोस्तों, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।